आज फिर से हमारे YouTube चैनल कंचन काया की ओर से आज सभी भारतवासियों को मेरा नमस्कार, धन्यवाद। आज मैं आप लोगों को एक अजूबा महाऔषधि के बारे में बताने जा रहा हूं, जो आपको देखने में तो साधारण लग रहा है लेकिन सभी घर में रहना चाहिए। इस महाऔषधि का नाम है कफ एंड कोल्ड सिरप, जो प्रोवेदा इंडिया नामक एक विशालतम कंपनी के द्वारा इसे बनाया गया है। यह भारत के सभी लोगों के लिए वरदान सिद्ध हुआ है। इस सिरप का नाम है कफ एंड कोल्ड सिरप। यह सिरप टोटल जंगली जड़ी बूटी से बना हुआ एक महाऔषधि है। इसमें है आंवला, अड़ूसा, छोटी कटेरी, तुलसी पंचांग, पीपली, मुलहट्ठी, बाच, खुरासानी अजवाइन, काली मिर्च, भृंगराज और ककड़सिंघी जैसे जड़ी बूटी से बना हुआ है। यह जो है सो कफ के लिए रामबाण दवा है। यह खांसी और सर्दी को ठीक करता है। फेफड़ा में जमा हुआ कफ, पुराना से पुराना जमा हुआ कफ को यह आसानी से निकालकर बाहर कर देता है। इतना ही नहीं, दम्मा और खांसी अगर पुराना हो तो इसको कालांतराल तक 3 से 6 महीना तक अगर सेवन कर लिया जाए इसको कफ एंड कोल्ड सिरप को, तो उसे जड़ से दूर करता है, जड़ से ठीक कर देता है। इतना ही नहीं, पुराना दम्मा भी इससे ठीक हुआ है और इसका चमत्कारिक रिजल्ट है। तो मेरे दोस्तों, इसका कीमत बहुत कम है, मात्र 125 रुपया, और सभी अपने अपने घर में रखें। और किसी भी परिवार के किसी भी सदस्य में अगर खांसी, सर्दी या फेफड़ा संबंधी कोई भी प्रॉब्लम हो तो इसका प्रयोग करें। खांसी सर्दी में तो मात्र 1 डोज में ही रिजल्ट है, मात्र 2 ढक्कन में इसका रिजल्ट है। थैंक यू।